नमस्कार। खांसी एक बहुत ही कॉमन समस्या है। काफ़ी पेशेंट्स को ये दिक्कत होती है। कॉमन समस्याएँ जैसे कफ का निकलना, सूखी खांसी होना, सीने में जकड़न होना, गले में खसखसाहट होना या चेहरा भारी हो जाना, ये सारे लक्षण के साथ पेशेंट्स आते हैं। लेकिन हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि इसके गंभीर लक्षण क्या हो सकते हैं। वो लक्षण दिखे तो तुरंत आप डॉक्टर से मिलें। इसके लिए क्या जाँच करानी चाहिए? इसकी इलाज कैसे हम लोग करते हैं? इसके घरेलू इलाज क्या हो सकते हैं? और कॉमन मिस्टेक्स, ये कॉमन मिस्टेक्स जो बहुत सारे पेशेंट्स करते हैं, इन्हें ज़रूर आपको ध्यान देना है और इसे नहीं करना है। तो सबसे पहले जानते हैं आखिर ये खाँसी होता क्या है? खाँसी एक बहुत ही कॉमन समस्या है जिसे हमारा बॉडी जो साँस की नली में कहीं भी इरिटेशन होता है, तो जो कफ म्यूकस बनता है उसे निकालने की कोशिश करता है। इसके कई कारण होते हैं। सबसे कॉमन कारण जो होता है वो इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, जो वायरल इन्फेक्शन है जिसमें फ्लू एक कॉमन कारण होता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकते हैं जिसमें नॉर्मल न्यूमोकोकस बैक्टीरिया जिससे निमोनिया होता है, परटूसिस, बॉर्डिटेला परटूसिस, या बहुत सारे ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जिसके चलते आपको लंग्स में इन्फेक्शन होती है और आपको खांसी हो सकता है। क्रॉनिक इन्फेक्शन जो बहुत लंबे समय तक चलने वाले इन्फेक्शन की बात करें तो इसमें ट्यूबरकुलोसिस बहुत कॉमन है। इन्फेक्शन के अलावा एलर्जी, एलर्जी बहुत ही कॉमन समस्या है खांसी के होने का। अमूमन जो एलर्जी होता है इसमें सूखी खांसी होती है। इसके अलावा फेफड़ों की दिक्कत जैसे कि ब्रोंकाइटिस हो गया या कुछ जेनेटिक बीमारियां जिसमें कफ का प्रोडक्शन आपका कम हो जाता है या बढ़ जाता है, जो सांस लेने की नलियां हैं उसका बनावट में गड़बड़ी होने लगती हैं, उसमें हो जाता है। अस्थमा बहुत ही कॉमन बीमारी है। कम उम्र में हम लोग अस्थमा देखते हैं, और जो लोग स्मोकिंग करते हैं या जो ज़्यादा उम्र में देखा जाता है उसमें सीओपीडी, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज जैसी बीमारियां, ये सब बीमारियां काफ़ी कॉमन होती हैं। लेकिन इसके एक और कारण है जो हम लोग काफ़ी बार मिस कर देते हैं, और वो है एसिड रिफ्लक्स। हाँ, पेट की एसिडिटी की वजह से भी खांसी होता है, और ये कॉमन कारण है जिसमें काफ़ी पेशेंट्स को हम लोग देखते हैं जो काफ़ी एंटीबायोटिक्स लेते रहते हैं, कफ सिरप पीते रहते हैं, एंटी एलर्जिक दवाइयाँ लेते रहते हैं, लेकिन खांसी ठीक नहीं होता। और इन दवाइयों की वजह से इनफैक्ट उनका खांसी और बढ़ जाता है। इसका एक और कारण होता है जिसको हम लोग एसिड रिफ्लक्स कहते हैं, जिसे जीईआरडी के नाम से भी जाना जाता है, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज। जिसमें होता क्या है कि पेट का एसिड आपके मुंह पे आ जाता है और उसकी वजह से खांसी होती है। इस रिफ्लक्स की वजह से खांसी होना एक बहुत ही कॉमन समस्या है। इसमें रात में खांसी होना और कॉमन होता है। तो ये हमने बात किया इसके कॉमन कारण को लेकर।